हेलो गाइस, दिस इज एप्पल गार्डन। आज हम शेरगांव में हैं। ये देखिए एप्पल एप्पल का पेड़ अभी फ़िलहाल ज़्यादा नहीं पका है, थोड़ा थोड़ा पक गया है एप्पल। अगस्त का लास्ट वीक में पूरा पक जाएगा एप्पल, आप निकाल के आराम से खा सकेगा। और भी है इधर एप्पल का पेड़, ये है। पूरा एप्पल ही एप्पल है। शेरगांव में आओ और एप्पल खाओ और मज़े लो।